अभी गर्मी भी ठीक ठाक ही हो रही है। बाहर का जो टेम्परेचर हो रहा है वो दिखा नहीं रहा है, पता नहीं क्यों BMW में दिखा नहीं रहा है। कल तो रात को 1 डिग्री पहुंच गया था, बट अभी इट विल होवर अराउंड लाइक दिन के टाइम 12-13 डिग्रीज। मेन आपको अपनी छाती प्रोटेक्ट करनी पड़ती है, बिकॉज हवा ना छाती से ही घुसती है गाइज। बट क्या सुंदर जगह है। अभी बेसिकली 16-17 किलोमीटर बाद ना हम लोगों को 70 किलोमीटर्स का एक ऑफ रोड पैच पड़ेगा, हमें वो निपटाना है गाइज। बट ये सुंदर पहाड़ फाइनली गाइज, फाइनली